इत्तेहाद न्यूज़ को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह कफा वसलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफा अम्मा बाद फअऊज़ु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तक़रबा हाज़िही शजरत फतकूना मिनल ज़ालिमीन فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه إلى آخر الآية صدق الله العظيم قابل احترام بزرگوں اور عزیز سامعین آج کے ہمارے موضوع میں ایک انسان شریف النفس انسان کیسے بن سکتا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کو سمجھنے کی ہم کوشش کریں گے اسلام جتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے اس کا اگر خلاصہ اور نچوڑ اگر نکالیں گے تو انسان کے اچھے اخلاق اس کا ایٹیٹیوڈ اس کا کردار اس کا مزاج اگر بہتر ہے اچھا ہے تو وہ اسلام کی کامل تصویر کشی اپنے زمانے میں کر رہا ہے اور جس انسان کی اخلاق اس کے مزاج اس کا رویہ اور روش غیر مہذبانہ ہے وہ اسلام کی مخالفت والی عکاسی کر رہا ہے جسے غیر مذہب کے لوگ دیکھ کر کے اسلام سے نفرت کرتے ہیں ہم نے یوں سمجھا ہے کہ اسلام عبادت کا نام ہے عبادت ضرور ہے اسلام میں مگر اس کے ساتھ ایک انسان کو انسان بننے پر جو زور دیا گیا ہے اور ایک انسان کامل انسان بن کر اسلام کی صحیح عکاسی اور تصویر پیش کرے یہ اس کے لیے بہت ضروری ہے اور اسی پر اسلام میں قرآن مجید میں بارہا زور دیا گیا ہے اس کے کئی ایک اصول اور ایسے نکات ہیں کہ ایک اچھا انسان بننے کے لیے کیا چیزیں اس کے لیے ضروری ہوتی ہیں سب سے پہلے تو انسان کے اندر جھکاؤ والی صفت پیدا ہونی چاہیے معذرت خواہ ہونا معافی کا مانگنا سوری کا جو ہے وہ کہنے کی زبان پر پریکٹس ہونا اور بارہا اس لفظ کا استعمال کرنا انسان کی تخلیق مٹی سے ضرور ہوئی ہے مگر انسان کی تخریج جنت سے ہوئی ہے ہمارا تعلق جنت سے ہے جنت سے نکالا گیا ہے انسان اللہ تعالیٰ نے سیدنا آدم سے فرمایا تھا کہ اس درخت کے قریب مت جاؤ ورنہ اپنے آپ پر ظلم کرنے والے بنو گے مگر وہ چوک وہ بھول وہ خطا سیدنا آدم سے اور ہم سب کی ماں سیدتنا حوا سے ہوئی اور انہوں نے اس پھل کو کھا لیا جس کو اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا نتیجہ یہ ہوا کہ سزا کے طور پر دونوں کو جدا کر دیا گیا اور زمین میں اتار دیا گیا 40 سال کی ایک روایت ملتی ہے کہ دونوں کے ملنے میں وقت لگا اور اس 40 سال تک اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ معافی طلب کرتے رہے فتاب علی انہ ہو التواب الرحیم اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بس وہ توبہ مانگتے رہے اپنے کیے پر نادم پشیمان اور شرمندہ ہو کر کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہے اللہ تعالیٰ نے ان کی معافی کو قبول کیا اور فرشتوں سے یوں کہا کہ تمہیں جب فرشتوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ تمہیں انسان پیدا کرنے کی اللہ ضرورت ہی کیا ہے جہاں تک تسبیح تقدیس پاکی بیان کرنے کا معاملہ ہے اللہ کی کبریائی اور عظمت کو بیان کرنے کا مسئلہ ہے وہ تو ہم کر ہی رہے ہیں نحن نقدس لک نسبح تب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انی جائل فی الارض خلیفہ میں زمین میں میرا ایک نائب کہیں اس کو ایک خلیفہ بنا رہا ہوں ایک نیابت دے کر کے دنیا میں انسان کو بھیج رہا ہوں خالی انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں بھیجا ہے کہ بس وہ آئے دنیا میں عبادت کرے نہیں عبادت سے بڑھ کر کے اس کے لیے ایک نیابت جو دی گئی ہے وہ خلیفہ ہے اور زمین میں خلافت کا نافذ کرنا اس کی ذمہ داری ہے اور اس لفظ کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کے بنانے سے پہلے استعمال کیا کہ انی جائل فی الارض خلیفہ میں خلیفۃ الارض بنا رہا ہوں زمین میں خلافت کے نافذ کرنے کی ذمہ داری انسان کو دے رہا ہوں
اب اس خلیفہ کی جو صفات ہیں, سب سے پہلے جھکاؤ, عاجزی, تواضع, انکساری اس کی زندگی میں ہونی چاہیے. یہاں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں جو بتایا ہے کہ غلطی تو انسان سے ہوگی, فرشتہ کبھی غلطی نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون, فرشتہ کہتے ہی اس چیز کو ہیں کہ وہ کبھی بھی اللہ کے متعلق نافرمانی نہیں کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے جتنا انہیں حکم دیا ہے اسے نہ زیادہ کرتے ہیں نہ کم کرتے ہیں, جو اللہ تعالیٰ نے کہا اتنا ہی کرتے ہیں. بالمقابل جنات, اجنا, شیاطین, یا مسلسل اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کے اندر لگے ہوئے ہیں. ایک انسان وہ ہے جو خطا بھی کرتا ہے, اس سے بھول بھی ہوتی ہے, غلطی بھی کرتا ہے, اور غلطی کے ارتکاب ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ سے معافی بھی مانگتا ہے. ایسی ہی ایک حقوق ہوتا ہے بندے کا بندے کے ساتھ. جس زمین پر ہم رہتے ہیں, جس مکان میں ہم رہتے ہیں, ہر انسان سے ملنے جلنے والوں سے غلطیاں ضرور ہوتی ہیں. غلطی ہو کر کے اکڑنا شیطنت ہے, غلطی ہو کر کے جھکاؤ پیدا کرنا آدمیت ہے. حضرت آدم کی صفت یہ تھی کہ غلطی ہونے کے بعد اکڑتے نہیں تھے, بلکہ اپنے آپ پر کہتے تھے اللہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے, تو میری مغفرت کر, مجھے معاف کر. شیطان نے برسر خداوندی اللہ کے سامنے غلطی کی, اور اناد اور اس پر کھڑا ہو گیا سرکشی پہ کہ غلطی کے باوجود میں جو ہے اپنے آپ میں جھکاؤ پیدا نہیں کروں گا, کہ اور اس کے اوپر دلیلیں اس نے پیش کی کہ میں کیسے جھکاؤ پیدا کروں. خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, میں آگ سے بنا ہوں, مٹی سے بنا ہے. یہ شیطنت ہے. جب کسی انسان کے اندر غلطی کے بعد احساس باقی نہیں رہا, وہ انسان ہونے کے باوجود وہ شیطان ہے. اور جس انسان میں غلطی کے بعد احساس ہوا اور وہ معافی مانگتا ہے, اس میں آدمیت پیدا ہوتی ہے, اور آدمیت کی منزلیں اس میں بڑھنا شروع ہوتی ہیں. تو ایک شریف النفس, ایک جنٹل مین انسان بننے کے لیے سب سے پہلے تواضع اس کی زندگی کے اندر آنی چاہیے. سامنے والا لاکھ کسی انداز کا فرد ہو, یہ انسان سوچے کہ مجھے ایک شریف النفس انسان بننا ہے, تو میرے اندر جھکاؤ کی صفت پیدا ہونی چاہیے. اس کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من تواضع للہ رفعہ اللہ, جو اللہ کے لیے جھکتا ہے, جو اللہ کے لیے سر خم کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو بلندی کے مراتب کو پہنچاتے ہیں. تو بلند ہونا چاہتا ہے کوئی انسان تو دنیا میں وہ جھکے. جھکنے کے کاموں میں سے کیا کام ہے؟ شریف النفس کی طبیعت کا پہلا رجحان جس کو اسلام کے نام پر کہا گیا ہے, وہ سلام میں پہل قدمی کرتا ہے, پیش قدمی کرتا ہے. جو بھی ملے اسے سلام کرے مسلمان سے, تعریف او لم تعریف. حضور نے فرمایا کہ آپ سلام کرو جسے آپ جانتے ہو ان کو بھی کرو, جنہیں آپ پہچانتے نہیں ہو ان کو بھی سلام کرو. یہ پہلا کام ایک شریف النفس انسان کا ہے کہ سلام کی صفت پیدا کرے. آپ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ آپ ملنے والوں کو پہلے سلام کرتے تھے. آپ اندازہ کریں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرما رہے ہیں اپنے حجرہ شریفہ میں, اور سیدنا صدیق اکبر اور کبھی کبھار عمر فاروق رضی اللہ عنہما یہ دروازے کے باہر کھڑے ہوتے تھے, اس نیت سے تہجد کے ٹائم آدھی رات میں کھڑے ہوتے تھے کہ حضور باہر آئیں گے تو سب سے پہلے ہمارا سلام پیش کیا جائے گا. مگر روایت یہ آتی ہے کہ پوری زندگی انہوں نے تگ و دود کی, مگر ایسا ایک وقت بھی نہیں آیا جہاں انہوں نے حضور کو پہلے سلام کیا ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی دروازہ کھولتے, کوئی نظر آتا, سب سے پہلے سلام کرتے. علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ جس میں سلام کی صفت ہوتی ہے وہ متواضع انسان ہوتا ہے, اور جس میں سلام لینے کی صفت ہوتی ہے وہ متکبر انسان ہوتا ہے. فرق دیکھیں, جو انسان خود سے سلام کر رہا ہے السلام علیکم السلام علیکم, وہ متواضع ہے, اس کی علامت یہ ہے کہ اس کے اندر خشوع ہے, خضوع ہے, جھکاؤ ہے, تذلل کی طرف اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے. اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں اس کی عزت پیدا کرتے ہیں. اور جو انسان یہ سوچتا ہے کہ میں ایک عالم ہوں, میں ایک ذمہ دار ہوں, میں فلاں ہوں, میں میری رسپیکٹ لوگ کرنا چاہیے, اور اس سلام کا انتظار کرتا ہے, وہ انسان متکبر ہے. پھر حدیث کے ذیل میں علماء نے لکھا ہے کہ کم سے کم روزانہ 20 آدمیوں کو انسان اپنی ذات سے سلام کرے. سوچے کہ کم سے کم, اور یہ السلام ایک دعا ہے. اگر میں چاہتا ہوں کہ میری طبیعت اچھی رہے اور میں سکون سے رہوں, تو اس انسان کو کثرت سے سلام کرنا چاہیے. وجہ کیا ہے؟ السلام کے معنی حفاظت کے ہیں. السلام کے معنی
हिफाजत के हैं, अमन के हैं, अल्लाह ताला का नाम है अस्सलाम अल मुमिन, ये अल्लाह का स्पेशल नाम है, अल्लाह ताला ने इसको इस्लाम वालों के लिए दिया है, उसी पर नाम बनता है इस्लाम, और उसी को इफ्शा करने के लिए अल्लाह ताला ने सलाम अलैकुम कहने के अल्फाज अल्लाह ने सिखाए हैं। सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम, जन्नतियों के लिए सलाम, सलामुन अला इलियासीन, ये अल्लाह ताला ने सलाम नबियों को जो किया है, तो लफ्ज़ सलाम के माने शांति और अमन और हिफाजत के हैं। जब बंदा अपनी तरफ से कहता है अस्सलामु अलैकुम, आप पर शांति हो, हिफाजत हो, फौरन उसके जवाब में जब मुस्लिम बंदा कहता है वअलैकुम सलाम, आप पर भी हिफाजत हो, तो आमीन फरिश्ते कहते हैं और उस इंसान की हिफाजत की जाती है। एक रिवायत में 20 फरिश्ते उसकी हिफाजत करते। तो ये मुस्तकिल एक उनवान है कि सलाम के क्या फवाइद हैं और कैसे करना चाहिए। तो बहरहाल शरीफ उन्नफ्स इंसान का एक मिजाज ये है कि वो सलाम की आदत डालें, सलाम के इंतजार में न रहे, सलाम के इंतजार में रहने वाला मुतकब्बिर होता है। दूसरा, शरीफ उन्नफ्स इंसान की ज़बान में तीन अल्फाज ज़्यादा होने चाहिए। तीन अल्फाज उर्दू में भी हैं, अंग्रेज़ी में भी हैं। प्लीज़ का जो लफ्ज़ है ये बहुत अहमियत का हामिल है कि जब भी कोई इंसान किसी से बात करे और कोई उनसे फ़ायदा उठाना चाहता है, कोई काम बनाना चाहता हो, तो बात की शुरुआत में प्लीज़ का इस्तेमाल कसरत से करें। यह इंसान के तवाज़ु की अलामत है। हमें पानी दे दो, ये भी हुक्म है मगर एक मुतकब्बिराना मिजाज है। अगर जिस सोसाइटी में हम रह रहे हैं जहाँ इंग्लिश और अंग्रेज़ी कसरत से बोली और पढ़ी जा रही है, वहाँ पर उन अल्फाज का इस्तेमाल करना कोई गुनाह नहीं है। आप यूं कहें प्लीज़ मुझे एक गिलास पानी दीजिए, ये प्लीज़ का एक लफ्ज़ एक ऐसा तवाज़ो पैदा करता है, सामने वाले को आप 10 काम लगाएं वो करेगा, 10 काम लगाएं तो भी करेगा। उसके लिए एक लफ्ज़ अपनी ज़बान के अंदर कसरत से इस्तेमाल करें। आप होटल में भी चले जाएँ और किसी वेटर से भी कह रहे हैं आप, जबकि आप वहाँ पर पैसा दे के खा पी रहे हैं, मगर आप कह रहे हैं वेटर पानी, यह मुतकब्बिराना मिजाज है। उसे कहें प्लीज़ पानी दे दें। एक शरीफ उन्नफ्स मिजाज, एक जेंटलमैन इंसान वो होता है जिसकी जबान के अंदर ये लफ्ज 24 घंटे घूमता रहता है। एवन अपनी बीवी से भी जब वो मुखातब होता है तो लफ्ज प्लीज का इस्तेमाल करता है, भाइयों से लफ्ज प्लीज का इस्तेमाल करता है। इस लफ्ज को कसरत से अपनी जबान के अंदर पैदा करना है। दूसरा लफ्ज है काम होने के बाद थैंक यू, शुक्रिया। ये जो लफ्ज है यह अरबी में आप इस्तेमाल करते हैं जजाकल्ला, ये लफ्ज होता है। किसी बंदे को आपने कोई हुक्म दिया और वो पानी ला के आपके मेज पे रखा है, आप देख रहे हैं, अगर आप अंग्रेजी में उसको बताना चाह रहे हैं, कोई नॉन मुस्लिम फर्द आपके सामने, उसको थैंक यू, क्योंकि मुस्लिम बंदा है, उसको कहें जज़ाकअल्लाह, ये नबी की सुन्नत है। आपका कोई भी काम कर देता था, अल्लाह के नबी फौरन उसको जवाबन दुआई कलिमात का इरशाद फरमा देते, जज़ाकअल्लाह, क्या मतलब, अल्लाह तुम्हें बेहतरीन जजा अता फरमाए। अब जज़ाकअल्लाह कहने के बाद जो है, अगर हमें कोई जज़ाकअल्लाह कह रहा है, सुन के खामोश न जाए बल्कि उस पर आमीन कहें, क्योंकि सामने वाला दुआ दे रहा है कि अल्लाह तुम्हें बेहतरीन जज़ा अता फरमाए, उस पर कहे आमीन। ये हमारा मिजाज नहीं है, लेकिन एक शरीफ नफ्स इंसान का मिजाज ये होता है कि जब भी कोई काम उसका कोई बना दे तो उस पर उसको कलीमात, दुआ कलीमात या जो है मुतबर्रक लफ्ज इस्तेमाल करें। तीसरी चीज़ जो है ज़बान के अंदर एक्सक्यूज मी, ये बहुत शरीफ नफ्स की हम सिफात बता रहे हैं। एक इंसान को अच्छा कैरियर कैसे डेवलप करना है अपनी ज़िंदगी के अंदर, एक्सक्यूज़ मी हम लोग नहीं कहते हैं, उसके लिए अरबी के लिए अलग लफ्ज़ अलग है, उसके लिए उर्दू के लिए लफ्ज़ अलग है, मगर हम जिस मुआशरे में रहते हैं उन्हीं अल्फाज को भी अगर इस्तेमाल करेंगे तब भी हदीस बनती है और हदीस के मुताबिक जो है वह काम होता है। हम किसी को बुला रहे हैं, ओ ये बड़ा आदमी है फला, ये एक अच्छे इंसान की सिफत नहीं है। आप किसी को मुखातब करना चाह रहे हैं, एक्सक्यूज मी, उसकी तवज्जो को अपनी तरफ जो है वो मबजूल कराइए, फिर उसके बाद अपनी बात आहिस्ता से उसके सामने पेश करें। इससे क्या होता है, सामने वाला बड़ी तवज्जो के साथ में आपसे बात करेगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि जब भी आपको इधर इल्तफत जमी अन, इधर से दाएं से अगर कोई बंदा आता अल्लाह के नबी के पास और कुछ बात करना चाहता तो अल्लाह के नबी गर्दन नहीं घुमाते थे। ये मुतकब्बिराना मिजाज है कि इधर से कोई आदमी आया और आपने जो है गर्दन घुमा के बात की, इधर से आया गर्दन नहीं, इल्तफत जमीयन, पूरा रुख उस बंदे की तरफ अल्लाह के नबी करते थे। यह है सामने वाले को रिस्पेक्ट देना, इज्जत का देना, एहतराम का देना। और फिर उसमें मरातिब अलग है, आप किस कैटेगरी के इंसान से बात कर रहे हो, एक अच्छे बड़े डॉक्टर से बात कर रहे हैं, आप साइंटिस्ट से बात कर रहे हैं, आप किसी आलिम से बात कर रहे हैं,
किसी शेख से बात कर रहे हैं तो उसके तरीके कार अलग हैं। हुजूर ने फरमाया अनजिलुन्नास मनाजिलहुम, लोगों को उसकी तरतीब पर उतारिए, उनकी कैटेगरी के हिसाब से उनको रिस्पेक्ट दीजिए। एक मिसाल हुजूर के जमाने की मैं पेश करता हूं। अल्लाह के नबी जुमा का खुतबा इरशाद फरमा रहे थे, सहाबा की बड़ी जमीयत सामने बैठी हुई है, अशरे मुबशरा हैं और वो पुरनूर महफिल है। एक बंदा गैर मुस्लिम एक इलाके का बादशाह था, वो आया, जैसे हुजूर ने उन्हें देखा, सहाबा ने इरशाद फरमाया कि जगह दो आगे आने के लिए। जैसा वो जुमा में आगे आया, हुजूर एक चादर पहन करके खुतबा इरशाद फरमाया करते थे, आपने वो चादर उतारी, मिंबर से नीचे उतर गए और ज़मीन पर बिछाया और कहा कि आप इस चादर पर तशरीफ़ रखें। वो वक्ती तौर पर घबरा कि बदन की चादर निकाल करके अल्लाह के नबी जुमा के खुतबे से उतर करके वो दे रहे हैं। अब वो बंदा उस पर बैठा, ये एक रिस्पेक्ट था एक गवर्नर के लिए अल्लाह के नबी का। फिर वापस आप मिंबर पर चढ़े, आपने अपनी बात मुकम्मल की। जब हम मिंबर पर से उतरे, उसने यूं कहा कि ये अदब एहतराम और ये रिस्पेक्ट, अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि वाकई जनाब अल्लाह के रसूल हैं। फिर हुजूर ने फरमाया सहाबा से अनजिलुन्नास मनाजिलहुम, लोगों को उनके मर्तबे के हिसाब से जो है आप रिस्पेक्ट दें। आप आलिम से बात कर रहे हैं, उसके हिसाब से बात करें। आप किसी कचरा उठाने वाले से बात कर रहे हैं, उसको भी रिस्पेक्ट दें। तो जिस मर्तबे का इंसान है, उस मर्तबे के इंसान के, ऐसा नहीं कि एक आदमी डॉक्टर से भी उसी अंदाज से बात कर रहा है, एडवोकेट से भी उसी अंदाज से बात कर रहा है, कि इंजीनियर से भी उसी, उसके पास कोई जो है वो कभी पेशी नहीं है। नहीं, एक रिस्पेक्ट इंसान, एक शरीफ और नफ्स, एक जेंटलमैन इंसान वो होता है, वो लोगों के मकाम और मर्तबे को पहचान करके उनसे बात करता है। तो उसमें लफ्ज एक्सक्यूज भी जो है ये अपनी जबान पर ज्यादा से ज्यादा रखना चाहिए। नंबर चार, शरीफ और नफ्स इंसान लोगों के कामों को अप्रिशिएट करना जो है वो सीखे। हमारे अंदर बड़ी कमी है, हुजूर के जिंदगी के अंदर ये मौजिजाना तौर पर ये बात थी कि जब भी कोई काम अल्लाह के नबी के सामने किया जाता या खलीफा राशिदीन के सामने कोई बात होती तो आप उन्हें जो है तारीफ के साथ याद करते थे। मिसाल के तौर पर अगर बेगम ने चाय बनाई, आपने कहा कि चाय बनाइए, बेगम ने चाय बना के आपके सामने जब पेश किया, आप जो है वो चंद घूंट पीने के बाद कहे कि माशाल्लाह क्या बेहतरीन चाय थी। आपने उस बनाने वाली औरत का हक अदा कर दिया, उसको एक खुशी महसूस होती है जो 10 मिनट खड़ी होकर के आग पर चाय बना रही थी, आपने इतना कहा। या कहीं आप रास्ते पे जा रहे हैं, जो चाय बनाने वाला कोई दुकान वाला है, आपने उसकी चाय भी कहा कि वेरी गुड, बहुत अच्छी चाय थी आपकी, तारीफ की उसको। एक इंसान की जिंदगी के अंदर जो है अपने काम के करने का मिजाज बढ़ता है। बच्चे का आप होमवर्क चेक करते हैं घर के अंदर, जिस दिन बच्चा अच्छा लिखे उसकी तारीफ कीजिए कि माशाल्लाह तुमने बहुत अच्छा लिखा है। जब बच्चों की, बड़ों की, हर एक के काम की जब तारीफ इंसान जब करता है, उसको उस हुनर के अंदर जो है मजीद तकवियत मिलती है। मौलाना के पीछे हम नमाज पढ़ते हैं, जिस दिन उन्होंने नमाज अच्छी पढ़ाई तो कभी उनकी पीठ पर हाथ रखकर यह भी कहेगा मौलाना माशाल्लाह आपने क्या प्यारी नमाज पढ़ाई, आज बड़ा सुकून आया, मजा आया आपके पीछे नमाज पढ़ने। उस इंसान को कहकर वाकई दिन और अपनी नमाज के अंदर खुलूस पैदा करेगा। ये शरीफ उन्नफ्स के एक जेंटलमैन इंसान की आदत है। इसके बरखिलाफ जो इंसान होता है उसकी आदत, वो हमेशा नुकता चीनी करेगा, हर एक के काम को जो है वो गलत साबित करेगा। चाय ये इसमें चीनी ज्यादा है, ये बराबर नहीं है, ये बिरयानी में कोई टेस्ट नहीं है, ये इमाम के पीछे कोई नमाज में मजा ही नहीं है। वो सिर्फ जो है वो नुकता चीनी करने वाला इंसान हिदायत से हमेशा महरूम होता है। नुकता चीन न बने हम, बल्कि तारीफ करें। हत्ता के जिसको हम मजदूरी भी दे रहे हैं और वो भी अगर कोई काम करता है उसकी भी, उसको भी अप्रिशिएट करें, उसकी तारीफ करें। ये मिजाज एक शरीफ नफ्स इंसान को होता है। मिसाल के तौर पे घर में कोई काम वाली ने फर्श पोछ दिया, उसको कभी एक जुमला कहेंगे बहुत वेरी गुड, कितना अच्छा आपने फर्श पोछा। दूसरे दिन का काम उसके मुकाबले में बड़ा अच्छा होता है। जिस दिन यूं कहेंगे क्या आपने काम किया है, पूरा गंदा काम किया है, वो उसको जब वो इनाम नहीं मिल पाता है दूसरे दिन, दिल से वो काम नहीं करेगा। तो शरीफ नफ्स इंसान की तबीयत यह होती है कि वो काम की तारीफ करता है। नंबर सात, छोटे छोटे लोगों को इज्जत देना शुरू करें। छोटे छोटे लोगों को, एक आदमी एक मंजिल पे पहुंचने के बाद छोटे लोगों की वक़ार तो अहमियत उसकी जिंदगी से निकलती है। वो सिर्फ बड़े लोगों को देखता है और बड़े लोगों को रिस्पेक्ट देता है, छोटों की कदर नहीं करता। हमारे नबी ने फरमाया कि जो इंसान छोटों की कदर नहीं करता, कदर से मुराद यहां पर रिस्पेक्ट, इज्जत, मल्लम यरहम सगीरना वलम युअक्किर कबीरना, जो छोटों के साथ शफकत का मामला, बड़ों के साथ एक कदरदानी का मामला नहीं करता, हुजूर ने फरमाया मुसलमान ही नहीं है। फलई जमीन, वो मुसलमान की जमात में भी नहीं है,
बुखारी मुस्लिम की रिवायत है। तो जो छोटे छोटे बच्चे हैं, घर के हो, पड़ोस के हो, गली मोहल्ले के हो, मुस्लिम हो कि नॉन मुस्लिम हो, जो बच्चे उनको इज्जत देना सीखें। हम बच्चों को जिस तरीके से बुलाते हैं, आप जा रहे हैं किसी स्कूल के बाहर में, कुछ बच्चे आपको दिख रहे हैं, किसी कोई कारनामा, कभी एयरपोर्ट पर हैं, कभी जो है आप जो है ट्रेन स्टेशन पर हैं, कोई चीज़ आप किसी बच्चे की करते हुए देखें तो उसकी वो कदर करें। अब उस बच्चा जब देखेगा कि बड़े मेरी कदर कर रहे हैं, वो खुद ब खुद एक औसाफ का हामिल बनेगा, वो अपने बड़ों की इज्जत करना सीखेगा। नंबर 8, अपने ताल्लुकात वाले जो होते हैं, रोजाना जो मिलने जुलने वाले होते हैं, उनके सामने अपना तारुफ दिल खोल के करना चाहिए। इंट्रोड्यूस जब आप करें किसी के सामने तो दिल खोल के करें। इसमें कुछ लोगों ने हमें समझाया कि ये नहीं, मैं अगर डॉक्टर हूं तो मैं अपनी डॉक्टरी क्यों बोलूं, नहीं नहीं ये तकब्बुर है, ऐसा नहीं है। उसकी एक मिसाल मैं आपको बताता हूं, हदीस की रोशनी में भी, जो अल्लाह ने आपको हुनर दिया है, जो अल्लाह तबारक व ताला ने हुनर से नवाजा है, वो हुनर सामने वाले को बोलना जरूरी है। तारुफ कभी भी देखें, जैसे मजलिस लगी हो और यहां पे हम 25-50 बैठे हैं, जब तारुफ करा जाए दिल खोल के, मैं डॉक्टर हूं, मेरा पेशा ये है, मैं इंजीनियर हूं, मैं एक आलिम हूं, मैं एक वकील हूं, ये बिल्कुल बोलना चाहिए। आदमी छुपा के ना रखे, इसमें कोई हिकमत छुपाने की नहीं है, वरना क्या होता है, सामने वाले को गलत फहमी होती है बसा औकात। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाकया देखें, तारुफ करना सिद्दीक अकबर से सीखें कैसा था। जब पहली एंट्री आपकी मदीना में हो रही है तो दिखने में दोनों भी हजरात उसी अंदाज के थे, आगे आगे जो है सैयदना सिद्दीक अकबर चल रहे थे, और पूरी हिजरत के सफर में आप कभी आगे रहते थे कभी पीछे रहते थे। किसी ने पूछा सिद्दीक अकबर से कि आप ऐसा क्यों करते थे कि कभी आगे होते हैं कभी पीछे होते हैं, तब उन्होंने जवाब दिया था कि जब मुझे कभी खतरा होता है कि कहीं सामने से दुश्मन ना आए, मैं आगे चलता हूं, कभी ऐसा महसूस होता है कि कभी दुश्मन पीछे से आए, मैं पीछे होता हूं। जब मदीना में अंदर जब दाखिल हो रहे थे, आप आगे आगे थे, हुजूर अलैहिस्सलाम पीछे पीछे थे, लोगों को तो मालूम नहीं था कि हुजूर कौन है, उन्होंने सैयदना सिद्दीक अकबर को नबी समझा। सारे लोग जैसे आगे बढ़ रहे थे सैयदना सिद्दीक अकबर को मिलने के लिए, उन्होंने जो है एक जो छाऊं करने वाला छाता ही समझ लीजिए, वो पीछे हो गए हुजूर के, छाता इस तरीके से दिखाया, लोगों ने समझा कि नहीं नबी तो ये है, बताना जरूरी है। और जब हुजूर अलैहिस्सलाम के सामने भी जब लोग पेश किए जाते थे और जब पूछा जाता था, वो खुलकर तारुफ करते थे कि मैं हूं। मिसाल के तौर पर कैदियों को भी पकड़ा जाता था, आप क्या, आपका तारुफ भी दीजिए, कोई कहता था कि मैं तौरेत का आलिम हूं, हुजूर अलैहिस्सलाम फौरन रिस्पेक्ट, एक कैदी है गर्दन मार दिया जाना चाहिए, मगर अल्लाह के नबी कहते इनको छोड़ दो, बाजू में बिठाया जाता। कोई कहता कि मैं फला राहिब की तरबियत याफ्ता हूं, इनको, और उनकी कैदियों की छूटने की जो इंसाफ की जो रविश थी हुजूर के पास, कि आपने जो सीखा है वो हमारे बंदों को सिखाइए। एक साहब होते कहा कि मुझे जबान आती है, मेरा हुनर ये है कि मैं कई जबानों में बात करता हूँ। हुजूर ने फरमाया इनको छोड़ दो, बस आपके, आप यहाँ से निकल सकते हैं, जो सीखा है आप बस हमारे लोगों को सिखा के चले जाइए। तो उनके हर काम को अल्लाह के नबी ने रिस्पेक्ट भी दिया, और बल्कि सहाबा जब आते थे तो छुपाते नहीं थे, जहां पर आपकी तारुफ की जरूरत पेश आए वहां खुल करके तारुफ करना चाहिए। जो डिग्री आपने ली है वो डिग्री आपको बता देना चाहिए, ये शरीफ उन्नफ्स इंसान की एक आदत है। बाद लोग मुतकबिराना अंदाज में, एक मजलिस लगी है, डॉक्टर हैं फॉर एग्जांपल, वो चुपचाप बैठे हैं, वो समझ रहे हैं मैं बहुत आजीजी वाला काम कर रहा हूँ। अब उसमें किसी को कोई दवा वगैरह की ज़रूरत पड़ी, उनको तो पता नहीं कि ये साहब डॉक्टर हैं, उन्होंने कुछ बोलना शुरू किया तो ये इनकी हतक और बेइज्जती है। अगर ये पहले से कहेंगे मैं डॉक्टर हूँ तो कोई इंसान अपनी राय नहीं देगा बल्कि उनसे रुजू करेगा। नवी चीज़, ज़बान को मीठी करें। शरीफ उन्नफ्स इंसान की ज़बान में एक प्यार होता है, एक मोहब्बत होती है, वो जब बात करता है तो उसे एक फूल झड़ते हैं। और मैं सबसे अहम बात मैं आप हजरात के सामने ये बताना चाहूँगा कि इसका ताल्लुक पेरेंट्स से होता है, माँ बाप से होता है, वालिदैन से होता है। वालिदैन बच्चे की जब गलतियों को देखते हैं तो दोष टीचर्स पर देते हैं कि ये टीचर्स ने हमारे बच्चों के साथ अच्छा मामला नहीं किया। और जब टीचर्स को कहा जाता है तो टीचर्स दोष देते हैं वालिदैन के ऊपर, पेरेंट्स के ऊपर, दोनों में। नतीजतन मैं आपके सामने अर्ज करता हूं कि दोष वालिदैन का होता है। जिस घर के रवैये में मोहब्बत होती है, इनडायरेक्ट उन बच्चों के अंदर जो है वो प्यार और वो
अखलाक पैदा होते हैं, बच्चा अच्छा या बुरा जो बनता है वो वालिदैन की वजह से बनता है। ये बहुत अहमियत की बात, इसको जहन में रखें कि बच्चे की अच्छाई और बुराई उसके वालिदैन की वजह से आती है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जब जिम्मेदारी दी है एक बाप को, जब वो उसके बच्चे हैं तो उसके अंदर अच्छाई का पैदा करना, उसके अंदर जो है वो निखार पैदा करना एक वालिद की जिम्मेदारी है। बच्चे के बिगड़ जाने के बाद कॉलेज को बदनाम कर दें या टीचर्स को बदनाम कर दें, एक वाहियात तो हो सकती है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, बल्कि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी जिम्मेदारी उसके वालिदैन पर आती है, और ख़ासकर घर में रहते हुए माँ को, बाहर की ज़िंदगी में बाप पर उसकी जिम्मेदारी है कि मेरा बच्चा जहाँ जा रहा है उसके नाम पर, बच्चे के नाम पर उसके वालिदैन का नाम जुड़ा हुआ होता है। बच्चा जो कमाल करता है उसके वालिदैन का कमाल उसके बच्चे में दिखता है, बच्चा जो गलती करता है उसकी नफरत वाली चीज़ें उसके वालिदैन को उजागर करती हैं। तो ये चीज़ के हम अपने बच्चों के अंदर एक मिठास वाली ज़बान पैदा करें। दसवां यह है कि जब हम किसी इंसान से मिलें, सलाम करने के बाद जब बात शुरू करें तो मुसाफे के लिए कभी भी हाथ खुद आगे बढ़ाएं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें इतनी ज़्यादा हैं, अल्लाह के नबी ने यूं भी फरमाया कि जब इदल तकल मुसलिमान, जब दो मुसलमान मिलते हों और दोनों मुसाफे के लिए हाथ देते हों, जब तक दोनों का हाथ मिला हुआ है उनके गुनाह मुआफ़ होते रहते हैं। एक शरीफ़ नफ्स, एक जेंटलमैन इंसान कैसा कर सकता है कि जब किसी इंसान से आप मिल रहे हो से सलाम करके मुसाफा करके हाथ छोड़ नहीं देना है। रिस्पेक्ट इस तरीके से है, बच्चों के मामले में अलग होगा, बड़ों के मामले में अलग होगा। बड़ों के मामले में यह होगा कि आप उसको हाथ देने के बाद उनके हाथ को थोड़ा सा दबाइए, यह अपनाइयत की दलील है, बस हल्का सा छोड़ दिया। बहुत सारे लोग बड़े होते हैं, हमने देखा है बहुत सारे बुजुर्ग लोगों को ऐसे हाथ यूं कर रहे हैं, यह मुसाफा नहीं है, सामने वाले को रिस्पेक्ट नहीं, जलील करना है। वो बुजुर्ग तो बन गए मगर उनको रिस्पेक्ट देना नहीं आया। शरीफुल नफ्स इंसान क्या होगा, मुकम्मल हाथ मिलाएगा और मिलाने के बाद हल्का सा उसको दबाएगा, तो इससे एक अपनाइत महसूस होती है। और जब तक बात कंप्लीट ना हो हाथ को छोड़िएगा नहीं, पकड़े हुए रहिए, वो जो बात अर्ज कर रहे हैं उसको तवज्जो के साथ आंखों में आंखें लगा करके सुनिए और हाथ को पकड़े हुए रखिए। यह बड़े लोगों से मुसाफे का तरीका है। अब इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है कि दो हाथों से मुसाफा है क्या, एक हाथ से, एक मसला है। असल में मुसाफा तो एक हाथ से ही होता है, दरअसल मुसाफा एक हाथ से ही है। दो हाथें इज्जत और एहतराम से अगर कोई कर ले तो ठीक है, मगर मुसाफे की सुन्नत तो एक हाथ से होगी और मिलना चाहिए। बच्चों के साथ जब मुसाफा करें तो उसका तरीक़ेकार क्या होगा, एक हाथ से जब मुसाफा देने के बाद उस बच्चे को थोड़ा सा दबा के उसके हाथ को पलटी करके दूसरा हाथ प्यार मोहब्बत से शफकत के तौर पर उस बच्चे के हाथ पर रख दें, तो बच्चे को एक एहसास होगा कि मुझे कितने अच्छी तरीके से इज्जत दे रहे हैं, पूरी तवज्जो से वो बात को सुनेगा। ये तरीका होता है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरा तरीका ये भी अपनाते थे, सलाम मुसाफे के बाद अल्लाह के नबी उस हाथ से अपनी तरफ खींच के उसके कंधे पर भी हाथ रखते थे, जो बच्चे होते हैं। बड़ों के लिए कंधे पर हाथ रखने के बजाय मुआनकी की सूरत इख्तियार की गई, हर एक से मुआनका भी नहीं करना चाहिए। सामने वाले की कैफियत को देखें, एक बहुत बड़ा आदमी है और आप जाकर के उसको गले लग रहे हैं, नहीं, मौका और महल को देख करके फिर आप मुआनके की तरफ बढ़े, ये अकलमंदी की अलामत है। नहीं, हर एक को जो है मुआनका मुआनका हो रहा है, गले में ले जा रहे हैं, शरीफ़ नफ्स इंसान ऐसा नहीं। असल चीज़ मुसाफहा है और हल्के से हाथ का दबाना है। नंबर 11, जिन लोगों के अंदर हम रहते हैं उसमें माल ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करें, यह बहुत बड़ी सिफत है। सखावत एक शरीफ़ नफ्स इंसान की आदत सखी बनने की है। माल बहुत ज्यादा है और इंसान के दिल में माल की मोहब्बत है, वह इंसान कभी सखी नहीं बनता। माल बहुत है मगर माल की मोहब्बत दिल में है, वह इंसान सखी कभी नहीं बन सकता। सखी वो है माल भी हो और दिल में माल की मोहब्बत ना हो। सखावत की तारीफ कर रहा हूं, माल बहुत हो और माल की तारीफ, माल की जो है मोहब्बत, ने माल रखा है और पूरा के पूरा दाव पर लगा दिया, यह है सखी, जिसकी सखावत की तारीफ अल्लाह भी करता हो। सखी वो है उस्मान गनी, जिसको गनी का अवार्ड मिला, खिताब मिला सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से। वो सखी ऐसा था कि खुद रोज़े से है, मस्जिद में कुरान की तिलावत कर रहा है, मदीना पूरा के पूरा भूख मरीज से दो चार है, फाका मस्ती हो चुकी है,
कई जमाने के बाद, कई दिनों के बाद 300 ऊंट पर लदा हुआ सामान मुल्क शाम से आया। उसने अपने खादिमों से यूं कहा, 20 गुलाम थे, 20 से यूं कहा कि हर मदीना के घर के अंदर माल तकसीम कर दो, जबकि 3 गुना ज्यादा माल की पेशकश उनके सामने की गई थी कि आप इतना माल दे दो, हम 3 गुना आपको पैसा देंगे। अगर 1 लाख का माल था तो हम 3 लाख रुपये आपको देने के लिए तैयार हैं एक्स्ट्रा आप दे। उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने उस इंसान से बिजनेस डील की है जो मुझे 10% देने के लिए तैयार है, वो मेरा रब है। सारा के सारा तकसीम कराया। शाम के वक्त में असल दिलचस्प बात यह है कि जो 300 ऊंट का सामान तकसीम करता हो, रोजा इफ्तार करने के लिए उस इंसान के पास खजूर नहीं थी। यह है सखी, यह है सखी। उसी सखी इंसान को जिस घर में मारा गया है और आज मस्जिद नबवी को हम देख करके मोहब्बत की निगाह से देखते हैं, जहां पर नमाज पढ़ने को हम लोग हजारों जो है वो नमाजों का सवाब हासिल करते हैं, ये उसी सखी का दिया हुआ देन है। तो सखी वो है जिसके पास माल भी हो, दिल में माल की मोहब्बत ना हो। हमारे पास जब हम माल कमाते हैं तो माल की मोहब्बत दिल में होती है, खर्च करने के वक्त में दिल दुखता है, हत्ता कि बच्चे को दर्द होता है कि मैं मेरे पेरेंट्स पर माल कैसे खर्च करूं, तो सखी नहीं हो सकता। सखावत से माल बढ़ता है, कंजूसी से माल घटता है। हजरत आयशा से हुजूर ने फरमाया था, या आयशा अनफिक उनफक अलैक, आयशा खर्च करती रहो, बांध बांध के मत रख, फयुहसिल्लाहु अलैक, अल्लाह ताला भी ऊपर गांठ मार के रखेगा। नहीं, यहां खर्च करोगे आसमान से दरवाजे खुलेंगे, तो आसमानों के दरवाजे खुलवाने के लिए अपने मिलने जुलने वालों पर खर्च करो। ये शरीफ उन्नफ्स क्या करेगा कि जिससे पास मिल रहे हैं, जिनसे जो नफा हो रहा है, जिनसे उनको हदिया देने की 11वां 12वां नंबर बल्कि हदिया देने की आदत डालें। ये सहाबा की भी सुन्नत है और हुजूर की भी सुन्नत, हमारे दरमियान वो चीज़ नहीं है। एक जेंटलमैन इंसान क्या करेगा, हर वक्त जब भी बाहर निकलेगा कुछ न कुछ जेब में अपने उसके पास में होगा, जिसकी मुलाकात के लिए जा रहा है, कोई इत्र की बोतल ही सही, कोई कलम ही सही, कितने पैसे की चीज़ है या रखीस है ये इंपॉर्टेंट नहीं है। वक्त पर किसी की तज़ीम में और तकरीब में दिया जाना ये बड़ी चीज़ है। आप किसी बच्चे के स्कूल को जा रहे हैं, आप जेब में चॉकलेट ही सही रख करके जाइए, उसके मिलने वाले दोस्तों को आप जो है दीजिए। सुबह से शाम तक इंसान तकसीम करता रहेगा, उसके माल के अंदर इजाफा होता रहेगा। ऐसे उसके लिए सबसे पहले अपने वालिदैन को सामने रख करके उन पर खर्च करना सीखें कि वालिदैन को कभी मांगने की ज़रूरत पेश ना हो कि नहीं मुझे मेरी बीपी की गोली ख़त्म हो गई, शुगर की ख़त्म हो गई, बेटे वो ला के दो, बेटा ये, कि उनकी हाजत को सामने जबान पर आने से पहले शरीफ उन्नफ्स इंसान उनकी हाजत को पूरी करता है, वो जेंटलमैन कहलाता है। मांगने अगर जो बाप अपने बच्चे के पास मांगता है उसकी शराफत बाकी नहीं रहती। अगली चीज नंबर 13 पर इंसान का जो एटीट्यूड है, जो मिजाज है, वो दिखता है और वो हकीकत है। इंसान के कपड़ों से, उसकी गाड़ी से, उसके बंगले से उसकी अहमियत का अंदाज़ा नहीं होता है, उसके एटीट्यूड से उसकी अहमियत का अंदाज़ा होता है। इंसान का मिजाज क्या है, वो किस मिजाज में बात करता है, उसका टैलेंट क्या है, उसको देख करके लोग उसकी इज्जत करते हैं, उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। ये बहुत कम होता है कि लोग गाड़ी और कपड़े और बंगलों को देख करके इज्जत करें। इसके लिए एक इंसान को चाहिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका को पढ़ें कि आपका चलना कैसा था, आप पब्लिक में किस अंदाज से चलते थे, आप बात कैसे करते थे, आपके मुसाफे का तौर तरीका क्या था, जब कोई सवाल करते थे तो उसका जवाब किस अंदाज से देते थे। जब हम बात कर रहे हैं घर की फैमिली में, जो है मेंबर्स कुछ बात कर रहे हैं किसी चीज पे, किसी की बात कंप्लीट नहीं होती है ये फौरन जवाब दे दें। माँ बाप बैठे हैं, आवाज बुलंद हो रही है, चाहे उसके पास में जो 1 करोड़ का BMW क्यों ना हो, मगर उसकी शाइस्तगी उसकी जबान के अंदर नहीं है, वह इंसान शरीफ और नफ्स नहीं हो सकता। एक इंसान के पास में झोपड़ी में रहता हो मगर उसको रिस्पेक्ट और अदब एहतराम और मजलिस के आदाब मालूम है, उस मिजाज पर उसकी इज्जत की जाती है। तो इंसान को चाहिए कि वो कामिल इंसान बने, आदमियत अपने अंदर पैदा करके वो सही आदमी बने। नंबर 14, जब आप इस तरीके से काम करना शुरू करेंगे तो समझिए उसकी मुखालिफत होना शुरू होगी। यह शरीफ और नफ्स के काम की सच्चाई की दलील है। कोई भी नया काम, कोई भी अच्छा काम जब इंसान करना शुरू करता है, लोग उसका मजाक करते हैं, ठिट्टा करते हैं, तो समझिए कि काम सही सही दिशा में चल रहा है। और जब लोग सिर्फ तारीफ करते रहे मुंह पर, तो
तो समझिए वो काम मुकम्मल तौर से हक बजानिब नहीं है। तो इंसान को पहले मालूम होना चाहिए कि जब मैं कोई काम करूं तो मेरे काम की ज़रूर मुखालिफत होने वाली है। जब एक इंसान अच्छा काम करेगा, हासिदीन ज़्यादा होंगे, हसद करने वाले लोग ज़्यादा होंगे। अब इस इंसान का जो है एग्ज़ाम होगा, इम्तिहान होगा कि अब उन हासिदीन के साथ इसका रवैया क्या होता है। अगर वो अपने दिल में दुश्मनी लिए फिर रहा है तो वो एक शरीफ नफ्स इंसान की अलामत नहीं है। जिनके मुकाबले में तलवारें भी उठाई गई, जिनके चेहरों पर थूका भी गया, जिनका तमस्कुर और मजाक भी किया गया, जिनको जादूगर और मजनून के लकबों से पुकारा गया, उन्होंने हर चीज़ को छोड़ दिया और सामने वाले की इज्जत की, ये हासिदीन के साथ रवैया था। जबकि ये मोहब्बत करने वाले थे, मुहिब्बीन में से थे, कलीमे मुबारका के बाद ये हासिदीन में से बने। नऊज़बिल्ला उतबा जो था उसने चैलेंज किया था अपने दोस्त को दोस्ती में कि तुमने हुजूर को अपने घर पे दावत दी है, अगर तू मेरी मोहब्बत में है तो एक काम ये करना कि जहां पर इस वक्त नबी है वहां जाकर उनके चेहरे पर थूक के आना, तब मैं समझूंगा कि तेरी मोहब्बत मेरे साथ दोस्ती जो है वो पक्की है। वो जाकर के नऊज़बिल्ला नबी अलैहि सल्लतु वसलाम के चेहरे पर थूक दिया। सैयदना हमजा रदी अल्लाह वो अनहू का कलीजा निकाल करके चबाया गया, सुनने में बहुत ईजी है, सोचने में भी बहुत ईजी है, मगर ख्याली तसव्वुर करके अगर देखा जाए, एक हल्की सी चोट इंसान की या तो छोटा सा अगर तवा भी कभी लगता है और उसको पपोला आता है, उसका ज़ख्म दो दिन तक वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। जिसके 92 ज़ख्म छलनी कर दिए गए हों, आखिर बची हुई चीज़, नाक भी कट चुकी थी, कान भी कट चुके थे, आंखें निकल चुकी थी, चेहरा फट चुका था, बचा था एक कलीजा, उसको भी जो खींच के निकाला गया, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐसे कातिल को भी जो है माफ़ किया है। तो ये जिस नबी की वो तालीम हमें ये सबक देती है, तो हम हमारे हासिदीन को या हमारे साथ में जिनका रवैया अच्छा नहीं है, हम अपने दिमाग से जहन से उसको मिटा दें। एक हदीस इस सिलसिले में बोल जो है वो बताता हूँ कि एक सहाबी हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मजलिस में आए, आप अपने सहाबा के साथ बैठे हुए थे, वो बिल्कुल दुबले पतले गंदे गंदे से कुछ कपड़े थे, दाढ़ी से वजू का पानी गिर रहा था और मस्जिद के कोने में अपनी नमाज पढ़ के निकल गए। हुज़ूर ने फरमाया जो आदमी मस्जिद में आया था ये जन्नती है। साहबा ने मुड़ के देखा कि एक देहाती किस्म का आदमी है और अल्लाह के नबी ने इन्हें जन्नती फरमाया। दूसरे दिन फिर यही मामला हुआ, तीसरे दिन यही मामला हुआ। एक साहबी हज़रत अब्दुल्ला उनके घर पे गए और कहा कि मैं आपके घर पे मेहमान रहना चाहता हूँ। कहाँ के रहिए? अब ये 24 घंटे उनकी निगरानी कर रहे हैं कि स्पेशल इनका कौन सा ऐसा अमल है जिसकी वजह से नबी अलैहिस्सलाम इन्हें जन्नत की खुशखबरी सुना रहे हैं। 3 दिन उनके घर मेहमान रहे, इनका कोई अमल नज़र नहीं आया। सुबह में वही कुल्हाड़ी और जो कुछ औजार होते थे वो लेके खेत में निकल जाते, मेहनत मशक्कत दिन भर करते, शाम में आते जो भी बीवी बच्चों के साथ बनता था बैठ के खाते और इशा की नमाज पढ़ के सो जाते थे। फजर में यही उनको उठाते थे कि आई उठिए, नमाज का वक्त हो चुका है। तीसरे दिन जब कुछ महसूस नहीं हुआ तो उन्होंने पूछा कि हजरत बात यह है कि हुजूर ने आपके बारे में 3 मरतबा ये बशारत दी है, मैं मालूम करना चाहता हूँ कि जन्नती होने की आपका स्पेशल ऐसा कौन सा अमल है जिसकी वजह से आप जन्नती हैं। देहाती किस्म के आदमी थे वो साहबी, उन्होंने कहा कि मेरे पास कोई तहज्जुद इशराक अवाबीन कुछ नहीं है, मेरे पास लंबी लंबी नमाजें मैं नहीं पढ़ता हूँ, खेत में काम करता हूँ, बीवी बच्चों को जो है वो पालता हूँ, बस एक काम ज़रूर ये करता हूँ, जब मैं बिस्तर पर सोने के लिए लेटता हूँ मेरे दिल में जितने लोगों के लिए कीना कपट होता है उसको साफ करके सोता हूँ। ये आए और हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मजलिस में उन्होंने उनकी बात नकल कर दी कि वो साहबी यूँ कह रहे हैं। हुज़ूर ने फरमाया वल्लाह खुदा की कसम यही वो चीज़ है जिसकी वजह से वो इंसान जन्नती है। तहज्जुद गुजार हो इंसान बड़ी अच्छी बात है, इशराक गुजार हो बड़ी अच्छी बात है, मगर दिन भर में मिलने वालों का एक हसद, एक बुग्ज, एक कीना सीने में भरा हुआ इंसान सोता है, अगर मर जाएगा उसी बिस्तर पे कयामत के दिन उठेगा कि अल्लाह के हजारों बंदों का जो है बुग्ज और कीना इसके दिल में होगा। दिल को साफ करके सोए एक शरीफ नफ्स की आदत है। नंबर 15, इंसान अपनी जिंदगी में एक अमल ये करें कि मुझे आज से लोगों के काम आना सीखना है, मुझसे किसी इंसान का काम हो, मुसीबत ज़दा, गम ज़दा, परेशान हाल ऐसे लोगों की इमदाद के लिए इंसान अपने आप को हमेशा तैयार रखे, हमेशा। सहाबा किराम की ज़िंदगी, हुजूर की ज़िंदगी देखें, जो औरत कचरा डालती थी आपके बदन अथर पर, क्या अल्लाह ताला ने वो बदन को इज्जत अता फरमाई है।
मगर उस पर जब कचरा भी डाला जाता था, जिस दिन न पड़ता अल्लाह के नबी उसके हाल उसकी खबरगीरी फरमाते, लोगों के बोझ को उठा के अल्लाह के नबी चला करते थे। और एक ऐसा गमजदा लोगों की जो कैफियत अल्लाह के नबी की थी, कुछ नहीं मिलता तो आखिर उनके मोहब्बत में अल्लाह के नबी की आंखें रोया करती थी। 15 साल से 25 साल से लेकर 40 साल का जो ज़माना है, जो सीरत में भी आप उसको सुनेंगे, ये जो ज़माना है अल्लाह के नबी का, एक बहुत अच्छे सादा मिजाज इंसान थे अल्लाह के नबी, सच्चाई उनकी ज़बान पर थी। हज़रत खदीजा से निकाह हुआ था, पैसा इनके पास होता नहीं था, लोगों के काम किया करते थे अल्लाह के नबी, सामान लाना ले जाना इनकी ज़िंदगी का जो है वो मामला था। एक मरतबा आप मक्का से गुजर रहे थे, कुछ लोग झोपड़ियाँ लगा के टेंट लगा के बैठे हुए हैं, जाके देखा और पूछा उनको, जबकि वो कोई मेहमान नहीं थे, कोई रिश्तेदार नहीं थे, कोई मुसलमान नहीं थे, अलग अलग बुतों की पूजा करने वाले वही लोग थे। उनसे पूछा खाने का निज़ाम क्या है, कहाँ के हम तो आए हैं मुसाफिर, हमारे पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं है। नई नई शादी है, बेगम से मांगना भी बड़ा मुश्किल था, आप आ करके मुँह लटकाए हुए बैठे हैं। हज़रत खदीजा तो बड़ी समझदार खातून थी, इल्म वाली खातून थी, देखा कि शौहर का कुछ चेहरा उतरा सा है, पूछा कि खैरियत तो है, कोई तकलीफ़ तो नहीं है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की जो तकलीफ़ को हम बयान नहीं कर सकते, उनका पूरा दर्द इस गले में अटका हुआ था। गले में दर्द उस वक्त अटकता है जब इंसान रोना चाहे तो न रोना रो सके, और उसको कम करना चाहे उस कैफियत को ना कम कर सके गले में। जब पूछा तो बेइख्तियार अल्लाह के नबी की आंखों से आंसू जारी हुए। खदीजा ने पूछा कि क्या बात है, कहाँ के कुछ अल्लाह के बंदे, छोटे छोटे बच्चे हैं, कुछ बूढ़े लोग हैं, मक्का के बाहर आके खड़े हैं, मुसाफिर हैं, खाने के लिए उनके पास कुछ नहीं है। इतना सुन्नत है, यही बात है। अंदर चली गई, खादिम को बुलाया, ला करके पूरा इतना सामान भर दिया कि जहाँ हुजूर बैठे थे दिखना बंद हो गए, पूरा सामान ला के उंडेल दिया। हुजूर की आंखों में जो नमी थी, जो लबों को जो सूखे थे, वो मुस्कुराहट में तब्दील हुए। आप अपने कंधे पर उसको सामान को उठाया, एक खादिम के हाथों से भी जा करके सबको खाना खिलाया, हंसते हंसते रात में घर पे आए। ये हुजूर अलैहिस्सलाम के नबूवत के पहले के आमाल थे। एक मरतबा हजरत उमर फारूक को नऊज़ुबिल्लाह हजरत सिद्दीक अकबर के बारे में कुछ गलत फहमी हुई। रात में छुप के देखा कि चादर ओढ़ करके सिद्दीक अकबर भाग रहे हैं, घुसे, ये निकल गए और ये घुस गए जिस घर से वो निकला करते थे। देखा एक औरत है, बूढ़ी औरत। उन्होंने सोचा कि कुछ और मामला है सिद्दीक अकबर का कि आप इस घर में रात में, रात की अंधेरी रात में आ रहे हैं और जा रहे हैं। वहां चले गए, उस वो औरत तो नाबीना थी, बूढ़ी थी, एक जगह बैठी हुई है। उसे पूछा कि कौन थे, कौन आता है तेरे घर पर? कहा कि कौन आता है मुझे पता नहीं है, कब से आता है, मगर एक लंबे जमाने से आता है, हर दिन आता है। क्या करता है? आ करके मेरे जो गंदे कपड़े हैं वो धोता है रात में। मैं एक बूढ़ी औरत हूं, मुझे दिखता नहीं है, मेरे सर में कंघी करता है, मेरे अपने हाथों से नुकमे बना के मेरे मुंह में डालता है, मैं उसके इंतजार में पूरा दिन रहती हूं, और फिर मेरे घर का, मेरे घर की सफाई करता है, और फिर मोहब्बत भरे अंदाज में कुछ बातें करके निकल जाता है। हजरत उमर फारूक की आंखों में आंसू आए, जाकर के सिद्दीक अकबर को पकड़ के कहा माफ कीजिए, मैंने जो गलत फहमी सोची थी। हजरत सिद्दीक अकबर के आंखों में उससे ज्यादा आंसू आने लगे, कहने लगे अल्लाह ये क्या बात है, जो एक काम मैं तेरे जो छुपा करके मैं किया करता था कि ये बात इफ्शा ना हो लोगों में, अल्लाह उसकी भी खबर हो चली। ये वो सहाबा थे जो वक्त के अमीरुल मोमिनीन भी हैं, वक्त के आशरे मुबशरा में भी जिनका शुमार है, जन्नत जिनके मुंतजिर हैं, जिनका जिनके सुकून कल्ब के लिए हुजूर के बादों में पहलू में लेटना मुयसर है। उन लोगों की आदत शरीफा ये थी कि रात में पहलू तही को छोड़कर बीवी के साथ आराम करने के बजाय ऐसे नाबीना औरतों की खिदमत में लगते थे। क्या ऐसा कभी कि जो है हमारे साथ हुआ है कि हम किसी इंसान के लिए कुछ इस तरीके से काम करें? फिर देखें यही सुन्नत पर उमर फारूक ने काम किया। रात में देखा कि आग जल रही है, कुछ रोने की आवाज़ है झोपड़ी में, टेंट में, झांक के देखा कोई मर्द नहीं है, औरत से पूछा क्या बात है, करीब जाके देखा औरत की जचकी का वक्त करीब है, उसके पास कुछ भी नहीं है, ना उसका आदमी है, छोटे छोटे दो बच्चे रो रहे हैं, भूख से तिलमिला रहे हैं। भाग करके मदीना आए, ये जंगल का वाकिया था। मदीना में आने के बाद बेगम को देखा कि सर पर बुखार ज्यादा चढ़ा है, कहाँ के देख अपनी बुखार से थोड़ा सा लड़ लो, मगर एक बहुत बड़ी नेकी हाथ लग गई है, जल्दी चलो, किसी औरत की एक डिलीवरी का मसला है।
जो हाथ लग गया आटा था, खजूर था, पनीर, सत्तू जो भी मिला वो एक थैले में डाल करके जो है अपनी पीठ पर लाद लिया, दूसरे हाथ से बेगम को पकड़ करके आधी रात में मदीना शहर से आप जंगल में आते हैं। कहते हैं उमर फारूक खुद रावी हैं, मुझे कभी चूल्हा जलाना नहीं आता था। बेगम से कहा कि आप इनकी डिलीवरी संभाल लें। खुद चूल्हा जलाया और जला रहे हैं, कई देर के बाद उनकी गंजान दाढ़ी से धुआं निकलता था। जैसे जैसे चूल्हा जला, आपने हांडी रखी, जो भी आटा भी डाल दिया, खजूर जो कुछ भी, एक हरी रंग मिक्स जो भी बनता था बन करके दोनों बच्चों को गोद में बिठाया और अपने हाथ से खिलाया। रोते हुए बच्चे जब खामोश हुए, उस तरफ डिलीवरी हो गई, आपने मुबारकबाद पेश की और उस घर से निकल के आए। आने के बाद क्या किया, रात का कुछ हिस्सा बचा है, मस्जिद में जा करके हिचकियां मार करके रो रहे हैं, ए अल्लाह कहीं ऐसे बंदे जो दुनिया में हैं कहीं फारूक की तू कयामत के दिन पकड़ न करना। हजरत अली रिवायत करते हैं, इस रिवायत को मैंने देखा मस्जिद में हांडी के पकने की आवाज आ रही थी, करीब जाके देखा कि कमली में लिपटा हुआ कौन दुआ कर रहा है, करीब जाकर के सुनता हूं तो अमीर अल मोमिनीन उमर फारूक थे, मैं पीछे बैठ करके उनकी दुआओं पर आमीन करता रहा। ये वो नक्श कदम थे हुजूर अलैहिस्सलाम के, शरीफ नफ्स इंसान की है। आज कितने मजबूर लोग हमारे दरमियान मौजूद हैं, कितने मकरूज हैं, कितने अपाहिज और माजूर हैं, क्या हमने किसी एक की जिम्मेदारी ली है? शरीफ नफ्स इंसान वो होता है वो अल्लाह से कहता है, अल्लाह तूने मुझे पैदा किया है, तेरे दुनिया में पूरे बंदे तेरे हैं, कि कुछ बंदों की जिम्मेदारी मैं अपने आप पर लेता हूँ। जिंदगी का खासा एक ये करें, नंबर 16, औरतों की रिस्पेक्ट करना सीखें। हुज़ूर अलैहिस्सलाम औरतों की इज्जत किया करते थे और बहुत इज्जत, हत्ता के बुध का एक दिन आपने खालिस औरतों के लिए दे रखा था और आप उनसे मिलते, उनसे बातचीत करते, उनके मसाइल को हल करते, और जब भी कोई काम होता आप औरतों से शुरू करते, जब भी कोई काम ख़त्म करना होता आप औरतों से ख़त्म करते। इतनी इज्जत थी कि जब सफ़र भी शुरू होता था, कोई जंग का भी सफ़र, मस्जिद में नमाज पढ़ने के बाद पहले अपनी बेटियों के घरों पर जाते और वहाँ से अपने सफ़र को शुरू करते। जब आप सफ़र ख़त्म करते हैं पहले आप अपनी बच्चियों के घर पे आते हैं, अपने अजवाज के घर पे आते हैं, मस्जिद में आते हैं, फिर अपने सफ़र का इख्तिताम करते हैं। तो इंसान जब दुनिया की बनाई हुई है जन्नत से आई हुई औरत को इज्जत देना सीखेगा तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बहुत बड़ी सुन्नत पर अमल होगा। हमारे माशरे में भी इज्जत औरतों की ख़त्म हो चुकी है, उनको मारना, ज़दोकोब करना, तोहमतों का लगाना एक शरीफ और नफ्स एक जेंटलमैन इंसान के रवैये के खिलाफ है, कि जिस बीवी के साथ सोता हो उसी बीवी पर तोहमत लगाता हो, जिसके बनाए हुए हाथों से तीन वक्त पेट भरता हो उन्हीं हाथों से उसी औरत के ऊपर हाथ उठाता हो, एक शरीफ और नफ्स इंसान के खिलाफ है। एक बुजुर्ग ने अपनी बेगम को अपने बुढ़ापे की उम्र में तलाक दे दी, कितने लोग शागिर्द उनके पास आकर के सवाल करते रहे, हजरत आपने बेगम को तलाक क्यों दी, कभी भी उसकी वजह नहीं बताई। एक साहब ने, उनके शागिर्दों ने एक सवाल ये किया कि हजरत कम से कम ये बताइए कि आप बोलना क्यों नहीं चाहते उसके बारे में। तब उन्होंने जवाब दिया कि जिस औरत ने मोहब्बत से इतने साल मेरे साथ बिताए हों, जो भी वजह रही वो तलाक की, उस मोहब्बत के उतने सालों को एक तलाक की बात की वजह से मैं उसे बदनाम कर दूँ, यह मेरे मिजाज के खिलाफ है। यह है शरीफ नफ्स, इंसान की गलतियों पर पर्दा डाल, औरत की इज्जत करें। नंबर 17, जब बात करें किसी से भी बाउंड्री तय कर लें कि मुझे बात कितनी करनी चाहिए, कहां तक करनी चाहिए। इसमें हम लोगों की थोड़ी कमजोरी है, मजलिस कौन सी है, मीटिंग कौन सी है, बात किन से हम कर रहे हैं, बात की हमारी एक बाउंड्री क्या है हमें पता नहीं होती, बस बोलते चले जा रहे हैं, बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, इतना बोल रहे हैं कि सामने वाला जो है उसको कुफ्त महसूस कर रहा है, उससे बेजारगी पैदा हो रही है। ऐसा नहीं, शरीफ उन्नफ हुजूर ने फरमाया माकल व दल, थोड़ा बोले मगर क्वालिटी वाला बोले, अच्छा बोले, नहीं कि आप घंटों बोल रहे हैं सामने वाला बस कभी इधर मुंह कर रहा है, कभी इस तरफ मुंह कर रहा है, वो बेजार की दिखा रहा है मगर एक ही बोले जा रहा है, नहीं, हमारी बाउंड्री एक शरीफ नफ्स ने बाउंड्री तय करें, मुझे इस मजलिस में इतनी बातों पर डिस्कस करनी है, इतना ही डिस्कस करना चाहिए, जहां पर भी जैसी मजलिस हो उस मजलिस में बात जरूर करें मगर उसकी बाउंड्री बात करने से पहले तय हो और उसी बाउंड्री के अंदर बात करें, बाउंड्री को क्रॉस करके घंटों बात न करें, शरीफ और नफ्स एक जेंटलमैन इंसान के खिलाफ बात है। अब कुछ बातें हैं जो रास्तों की हैं, जब शरीफ और नफ्स कार चलाता है, टू व्हीलर चलाता है, वो हॉर्न नहीं मारता,
ये सुनने में तो बड़ी सिंपल सी बात है, मगर आप मुड़ करके देखेंगे फलां बंदा जा रहा और इतने देर से ये हॉर्न बजा रहा था, उस इंसान की पूरी क्वालिटी खत्म हो जाती है उसी वक्त में। सामने जा रहा है कोई बंदा, हो सकता है उसके सामने कोई जो है वो माजूर चल रहा हो या कोई छोटा मोटा इंसान हो या कोई, इसको नजर नहीं आ रहा, मगर पीछे से हॉर्न बजा रहा है, बजा रहा है, बजा रहा है, सामने वाले को परेशान करके रखा है। जेंटलमैन इंसान ऐसा नहीं करता है। अब कभी जब वो क्रॉस करते हुए देख लेगा कि ये फला बंदा इतना हार मान, तो उसकी शख्सियत खत्म हो जाती है, तो उसका मिजाज ये हो कि रास्ते पर इस तरीके का ऐसी कोई हरकत ना करे। ऐसे बेशुमार है, चाय की दुकान रास्ते पे है, लोगों का आना जाना है, चाय पीना कोई हराम नहीं है, मगर एक शरीफ उन्नत इंसान वहां खड़े होकर के चाय पी रहा है, जायज है, मगर उसकी इमेज को वो देखे कि मुझे यहां ठहर करके चाय पीना मेरे लिए मुनासिब, जाते हुए देख रहे हैं अरे मुफ्ती साहब रास्ते पे वहां चाय पी रहे हैं, चाय हलाल है मगर क्या वहां पे पीना मौका महल है। ऐसी बहुत बातें, शराब की दुकान है, शराब पीते नहीं, हराम समझते हैं, मगर उसकी दहलीज पर, उसके स्टेप्स पर खड़े होकर के दूसरी बात हो रही है, जाने वाला देख रहा है कि हजरत शराब की दुकान पे क्या वजह से आए, पिक्चर का थिएटर है, उसके गेट के ऊपर जो है आपने कार लगा करके वहां खड़े हो गए, जाने वाला आप पिक्चर को हराम समझ रहे हैं, फिल्म तो देखना नहीं है, मगर ऐसी जगह आपने इख्तियार की है, चलने वाला जो है बदगुमान हो रहा है। ये बहुत सारी चीजें, उसको हुजूर ने फरमाया इत्तकु मवादिअत्तुहम, तोहमत की जगहों से बचें। अब मालूम है मियां बीवी का एक झगड़ा है, अब छुड़ाने जा रहे हैं, मगर रात के 12 बजे किसी के घर से आप बाहर आ रहे हैं, काम अच्छा था उस वक्त में साथ में अपने साथ किसी इंसान को रखिए ताकि जो है वो गलत गुमानी से इंसान बच जाए। हम नेक काम कर रहा, नेक काम सही जरूर है मगर मौका महल गलत है, इससे भी शरीफ नफ्स को इन बातों का ख्याल रखना चाहिए। आखिरी बात जो मुझे करना है, जिंदगी की सोच को बदलें। जिंदगी की जो सोच है, तो सोच को बदलेंगे नजरिया बदल जाएगा इंसान का, इंसान की सोच बदलेगी नजरिया बदलेगा, नजरिया जब बदलेगा तो खुद ब खुद इंसान का रवैया बदलेगा, और रवैया जब इंसान का बदलता है तो फिर अमल अच्छा बनता है। सीधा इंसान अमल अच्छा करेगा नहीं, पहले अपने जहनी एतबार से सोच को तब्दील करें। अभी जो हमारी बात हो रही थी, जो काम किया जा रहा है बहुत बड़ा काम होता है इत्तेहाद मिल्लत का, मिल्लत के सारे लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे लाने का, मगर जो लोग ला रहे हैं क्या उनकी सोच बदली हुई है? सोच बदलेगा, रवैया बदलेगा, फिर अगर कोई देवबंदी को अहले हदीस मिलता है वो रवैया नहीं रहेगा, किसी अहले हदीस को कोई जो है बरेलवी मिलता है वो रवैया नहीं रहेगा, इसलिए कि सोच बदली नहीं है वहां पर, जिंदगी नहीं बदलेगी, अमल अच्छा नहीं होगा। क्या होगा? जिस बात को हक समझ रहे हैं उसको शिद्दत इतनी इख्तियार करता है, इंसान इंसानियत के खिलाफ काम कर जाता है। वाकई दिन बात अच्छी थी, हदीस के मुआफिक थी, मगर आपकी शिद्दत इतनी ज्यादा थी कि सामने वाले को आपने जेर कर दिया, तजल्लुल के उस मकाम पे पहुंचा दिया, हिकारत कर दी, गीबत कर दी, वो सारे कबायर कर दिया एक मसले के बताने के तहत में, एक कबायर गुना का इर्तिकाब जो किया गया है, लाख गुना दे रहे हैं और पांच नेकी कमा रहे हैं, नहीं। इसके लिए जिस काम को करना है उससे पहले जिंदगी को, सोच को बदल करके जिंदगी तब्दील कर दें। मुझे काम करना है पॉजिटिव अंदाज में करना है, मुस्बत अंदाज में करना है, और उसी तरीके पर जब इंसान चलता है तो उससे लोग जुड़ते हैं, उससे लोग इस्तेफादा करते हैं। काम अच्छा कर रहे हैं मगर शिद्दत है, हिकारत है, दूसरे को जलील करना है, उससे उस इंसान से कोई काम बनता नहीं है, चाहे उसके जो है सुनने वाले बहुत ज्यादा हो, उनसे अमल और नतीजा अच्छा नहीं निकलता है। और जब आखिरी चीज, जब अमल अच्छा बनेगा 100% उसके नतीजे, उसके रिजल्ट अच्छे बनेंगे। तो रिजल्ट को अच्छा बनाने के लिए जाविये को चेंज करें, नजरिए को चेंज करें। अब उसमें एक शरीफ नफ्स, आज के दौर के लिए शरीफ नफ्स की कैफियत यह हो कि हर मुसलमान मेरे भाई हैं, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, जो जिस जगह पे काम कर रहे हैं, जहां अकीदे का मसला है, जिस पर जन्नत और जहन्नम का दारो मदार है, वहां तो जरूर जो है वह बहस मुबाहसा होगा, मुकालमा होगा, मुनाजरा होगा, वजादिल हम बिल्लती अहसन, जिदाल हसन होगा। और जहां पर फुरुआत हैं, अकीदे को छोड़कर फुरई मसाइल हैं, कोई मसला ही नहीं उस पर जन्नत जहन्नम का दारो मदार हो, कोई हाथ यहां बांधे कोई हाथ ही ना बांधे, या अल्लाह को उससे कुछ लेना देना नहीं है, कोई आमीन जोर से कहे कि आहिस्ता कहे,
कोई तशहुद में मुसलसल उंगली उठाए या एक बार उठा के छोड़ दे, ये वो चीज़ें है ही नहीं जिसके ऊपर कब्र का अजाब जो है वो कम होगा या ज़्यादा होगा या बंद होगा। इसी पर जन्नत मिलेगी जहन्नम मिलेगी। मगर पूरे लोगों ने अपनी एनर्जी बर्बाद कर दी, हज़ारों किताबें इस पर लिख दी, उम्मत का सरमाया इसी पर बर्बाद कर दिया, इससे कोई चीज़ हासिल होने वाली नहीं है। इत्याद मिल्लत के लिए तआलु इला कलिमतिन सवा इन बैनना व बैनकुम, पूरी दुनिया को इस पर लाना है कि एक कलीमे और एक झंडे के नीचे हम आ जाए। क्या है? अल्लाह नअबुदु इल्लल्लाह, बस परस्तिश पूजा अल्लाह की हो। वला नुशरिक बिही शैअन, किसी चीज में हम अल्लाह तबारक व तआला का शरीक ना करें। इतनी क्वालिटी अगर किसी के पास है, अल्लाह को अल्लाह मानता है, रसूल की रिसालत को कबूल करता है, खत्म। फ इख्वानना फिद दीन, हमारे वो दीनी भाई हैं। मगर आज जिस तरीके से शिद्दत इख्तियार करते हुए हर मकतबे फिक्र वालों ने एक दूसरे को काटते काटते उम्मत के इतने टुकड़े कर दिए, क्या वो एक प्लेटफॉर्म तक लाख क़यामत तक कोशिश करें? शायद कि जो है वो उस जगह पे जमा होना मुश्किल है। तो शरीफ नफ्स ये होता है कि जब वो कोई काम उस तरीके से करना चाहता है, पहले अपने नज़रिए को तब्दील करता है। नज़रिया बदलेगा, ज़िंदगी खुद ब खुद बदलेगी। ज़िंदगी तब्दील होगी, इंसान का अमल अच्छा बनेगा, अमल अच्छा बनेगा, रिजल्ट भी बड़ा अच्छा आएगा। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये इन औसाफ़ पर हमें जम करके अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।